Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitha Nanda Sahoditam Sri Nanda Nandanang Bande Radhika Charana Dayam Gopijano Samayuktam Binda Vanamano Vāñcā kalpataru asya kipā sindhu bhavacha Patitānaṁ pāpune bhavaiṣṇavibhyo namo nama Mūkaṁ karoti vācālaṁ pangunglaṁ haitagiram Yat kipātam haṁ bandhi paramānanda madhavam Vṛndāvai tūsidebvai piyāvai kesavasacha Shna Bhakti Bhade Devi Sattva Vattvai Namo Namah Narayana Namaskritta Narancaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Mudir Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagodvaranya Dhayam Sadapari Bhavagna Bhavishchaduham Tethaspadam Siva Virunchinutam Saranyam Betatiham Panatopal Bhavadibhutam Bande Mahapurusate Charuna Ravindam Yat Pad Pallavanukachandamani Chhataya Vispurujito kimapikabhavadushvadarshi Purna nuragarasa sagara saramurti Saradhikamai kadankipam karo Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita kadadhara sivasadi gaura bhaktavinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Ajahn lambita bhujau kanaka vadato Sankirtanai kapitaru kamala yutaksha Vishyam varo dija varo jugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhutaro Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Namami Gange Tava Pada Pankajam Sura surair vandito dibbarupam Bhuktin cha muktin cha tada sinitam Bhavan rupena sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi hitabham bhagam Narayano Priyamananga Madhapuharam Varana Sigurapati Bhajavishanatham Bhagi Shajusha Badane Lakshmir Yasacha Bhakshashi Jasyasti Hide Sambhi Tvam Nishingam Hambhaji Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Tasyaiva hetah prajate tako vidho nalabhati yad bhramatam pariyadha talyabhati dukhyabhat annataho sukham kalena sarvatra gavir ranghasa tasyaiva hetah prajate tako vidho nalabhati yad bhramatam pariyadha talyabhati dukhyabhat annataho sukham kalena sarvatra gavir ranghasa. Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada ji ne bataye ye jad jagat jo hai badh jeevo ke liye ek jail khane hai. Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru ji ne bataye ye jagat ये जड़ जगत जो है ये माया देवी का जेल खाने हैं. जो लोग ये जगत में जितना जड़ जगत का वस्तु है तमाम अपना भोग की समाज अपना भोग की समान समझकर बैठे हुए हैं. इससे बढ़कर गलती कुछ नहीं है. जो परमहंसो गुरु वैष्णव निष्किंचन गुरु वैष्णव जगत का किसी भी चीज से कोई ताल्लुकात नहीं है, चाहता नहीं. कोई भी अगर वस्तु है तो भगवत संबंधित वस्तु है. ऐसा जड़ जगत का कोई वस्तु का साथ इसका कोई ताल्लुकात नहीं है. मेटेरियल जो भगवत भजन में व्यवहार नहीं हो पाए. जो लोग निष्किंचन गुरु वैष्णव ये जगत का कुछ चीजें नहीं मांगते, ये जगत का ऐसा कोई वस्तु नहीं है जो परमहंसो निष्किंचन वैष्णव लोगों को लुभा सकते हैं. फिर भी जगत में ऐसा कोई वस्तु है नहीं जो नित्यकाल सुख प्रदान करने में समर्थ है. ऐसा कोई वस्तु है नहीं. जहां राखी बारे चाहिए तहां नहीं थके भाई अविनाश सब नो अनित्य ए संसार. भक्ति मिठर कीर्तन मिल गए. जहां राखी बारे चाहिए जो मैं संभालना चाहता हूं कि रहता नहीं. जहां राखी बारे चाहिए तहां नहीं रहे भाई हैं अनित्य ए संसार. ये जगत में ऐसा कोई वस्तु नहीं कि हमको सुख दे सके. नित्य सुखद वस्तु ये जगत में कुछ है नहीं जो हमको इटर्नली नित्यकाल सुख दे सके. ये पृथ्वी जो है माया देवी का जेल खाने हैं. बद्ध जीवों के लिए जेल खाने हैं. सृष्टि स्थिति प्रलय साधन शक्ति रेखा छाए व जस भुवनानि विभूति दुर्गा इच्छानुरूपम अपि य चेष्टते सा गोविंदमादि पुरुषम तमाम. भगवान का ही शक्ति बहिरंगा शक्ति ये बद्ध जीवों को ट्रीटमेंट कर लिखे. ट्रीटमेंट मतलब त्रिगुणों के द्वारा जितना सारे पनिशमेंट है देने के बाद अगर जीवों का अंदर में ये भाव पैदा होता कि एनाफ ऑफ इट काफी हो गया और नहीं चाहिए तो ठीक है. और गुरु वैष्णव का संग हो गया. ब्रह्मांड भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लता बीज तब तो हो गया छुट्टी. कृष्ण बहिर्मुख होने के कारण यहां बॉन्डेज है, बद्ध दशा है. इतना कष्ट इतना दुख मिलते रहते हैं. और बद्ध मन जो है बद्ध जीवों का मन भी बद्ध है.
बुद्धि भी इंटेलेक्ट भी बद्ध है, असती मती। और ये जेल जेल खाना का जो सुपरिंटेंडेंट है ऐसा मैं भी काम कर रहा हूँ, क्योंकि मन का जो भाव आया मटेरियल मन का, इसी मुताबिक अपने को संचालित करने का कोशिश करते हैं हर वक्त, किंतु जानते नहीं है मन मटेरियल है और कष्ट को भी सुख समझते हैं। और माया देवी के जो जो ट्रैप है इसमें एंट्रेंगल्स हो जाता है, बद्ध हो जाता है। ऐसा करके प्रभा जी कह रहे हैं कि जो लोग गृहव्रत हैं वो लोग सोचते हैं कि हम लोगों का सेवक जरूरी है, हम लोगों का सेवक करे, पैसा दे के हो किसी भी हालत से सेवा में लगा देते हैं अपना सेवा में। और गृहव्रत अवस्था में रहते समय अपना तमाम सुविधाएं हो जाएगा, जरूर हो जाएगा, ऐसा सोच विचार के चलते रहते हैं, क्योंकि माया देवी का अरेंजमेंट इसको पता नहीं। बड़ा दिल खोल के मजे में लगे हुए हैं, किस समय माया देवी किस झटका लगा दे उसको पता नहीं, वो आनंद से जी रहा है। अपना इंद्रियां जो हैं उसका जो पागलपंती है इसी का मुताबिक चल, ठीक है कोई बात नहीं। हर व्यक्ति यहां प्रभु होने का चेष्टा करता है, सब मालिक बनने का चेष्टा में जुटे हुए हैं, कोई सेवक नहीं बनना चाहता भगवान का ना, सब माया का प्रभु बनना चाहता है, बिना बुलाए माया माया का सेवा कर, माया का भोक्ता कर्ता, कर्ता अहम इति मन्नते। लेकिन प्रहलाद महाराज जी कह रहे हैं कि अपना इंद्रियों को बाहरी दुनिया का विषयों का भोग में नहीं लगाओ, ये सब इंद्रियों को बाहरी दुनिया का भोगों में लगाओगे बहिरार्थमान। प्रहलाद महाराज अंधा यथांधई रूपनीयमान नौते विदु स्वार्थ गतिम हे विष्णु दूरा सयाजे बहिर्थमान। बहिर्थ और अंतरअर्थ, किसी को अगर सौभाग्य हुआ होगा तो इसको पता है, किसी परमंश निष्किंचन गुरु वैष्णव के साथ रहते समय अगर आंखें अंध नहीं हैं तो उसको पता चलता है कैसे एक आनंद में मजे में डूबे हुए हैं। बाहरी दुनिया में किसी वस्तु का इसका कोई अटेंशन नहीं है, चाहे अपमान करे कोई कुछ करे उसका अटेंशन उधर नहीं है। अंतर अर्थ, अंतर में जो सुख है अप्राकृत सुखानुभूति उसमें डूबे हुए हैं। इसलिए प्रहलाद महाराज कह रहे हैं, विनती कर रहे हैं सबको, ओ नौते विदु स्वार्थ गतिम हे विष्णु, अरे भगवान विष्णु परात्पर अखिलेश्वर यही सबसे बड़ा अनमोल चीज है, इनके चरण किसी को बता नहीं। नौते विदु स्वार्थ गतिम हे विष्णु, स्व अर्थो, स्व अर्थो मीन अपना अर्थ, अपना अर्थ मीन अपना जो आत्मा, अपना बोल के तो शरीर को नहीं माना जाएगा। नौते विदु स्वार्थ गतिम ही विष्णु, ये जानते नहीं कि विष्णु सबसे बड़ा अनमोल चीज है, भगवान चरण, भगवान का चरण। स्वार्थ गति, स्व अर्थ, स्व बोलने से
अपना, अपना बोलने से शरीर मन इसको अपना नहीं बोला जाता। वास्तविक अर्थ में नौते विदु स्वार्थ गतिम ही विष्णु स्व अर्थो, आत्मा का अर्थ, अंतरात्मा का जो अर्थ है, अर्थो परमार्थो, अर्थ मान यूजफुल चीज जिसके द्वारा जगत का कोई लाभ हम ले सकते, जैसे रुपया पैसा सोना चांदी, ये अर्थ है। अर्थ क्या है? एंजॉयमेंट के लिए व्यवहार में आते हैं। जय राय रामानंद संवाद का चर्चा हुआ था तो हम बताए अर्थो इस कारण व्यवहार नहीं करना चाहिए। इंद्रियों जितना सारे इंद्रियां हैं उनका एंजॉयमेंट के लिए अर्थों का व्यवहार मत करो। जगत का आदमी अर्थों का मतलब ये समझता है कि जिसके द्वारा आई कैन इंश्योर माई एंजॉयमेंट, मेटेरियल एंजॉयमेंट, आई कैन सिक्योर माई मेटेरियल लाइफ। हमारा जड़ शरीर मन और इनके जड़ शरीर के साथ जुड़ा हुआ जितना सारे संपत्तियां हैं सब हम प्रोटेक्शन देंगे, इसको सार्थ समझते हैं। आप प्रहलाद महाराज कहते हैं नौते विदु स्वार्थ गति में, ये लोग जानते ही नहीं स्वार्थ गति, स्वार्थो आत्मा का जो वास्तविक अर्थ भक्ति है, भगवान का चरण में सेवा करना, ही जानते ही नहीं। नौते विदु स्वार्थ गति में विष्णु दुराशया, क्यों? ये दुराशया, आशा मतलब आशा, नॉर्मल आशा, दुराशया मतलब जो संभव ही नहीं है, वो सब हासिल करने के लिए जुटे हुए हैं सब। हमारा ये संपत्ति है, काल ऐसा करेंगे, परसों ऐसा कर, 5 ईयर्स प्लान, पंचवार्षिक परिकल्पनाएं हैं, वो योजना कर रहे बना रहे, और मायादेवी का खेल जानते नहीं है। योजना बनाते बनाते जिंदगी खत्म, गया, राम नाम सत्य हो गया। दुराशय आज बहिर्थ में, जिसका दुराशय, आशय जिसका, आशय मतलब अंतरात्मा का चाहत, आशय दुराशय, अच्छा आशय नहीं है उसका, आशय दुराशय मतलब दुष्ट आशय, इसीलिए वो बहिर्थ माने। ये अंतर अर्थों के बारे में सोचते नहीं है कि बाहरी दुनिया में जितना सारे अर्थ है, ये रंगीले चटकीले ये दुनिया है, इसमें जो शब्द शब्द स्पर्श रूप रस गंधों का जो एक बाजार बैठे हुए हैं, एक बड़ा सा बाजार, न्यू मार्केट बैठा हुआ है, जिसका जो लगे तो मार्केट में जाओ खरीद के लाओ, एंजॉय योरसेल्फ, खाओ पियो जियो। प्रहलाद महाराज कहते हैं कि दुराशया जे बहिर्थ मान, ये जानते ही नहीं। अरे अंधा एक दूसरा अंधा को राह नहीं दिखा सकता, क्योंकि खुद को दिखना नहीं आता, कैसे देखे? दुराशया जे बहिर्थ मान, अंधा यथंदे रूपनियमान ते अपिशिचदंदम खुदम। एक अंधा के द्वारा दूसरा अंधा अगर परिचालित होके चले किसी काम पे, किसी लक्ष्य पे, किसी लक्ष्य पे वो पहुंच नहीं पाए, क्योंकि दोनों अंध है। ऐसे ही हमारा स्थिति है, दुनिया का जितना सारे वस्तु हैं, जितना सारे तमाम चीजें हैं, सब अपना भोग का सामान समझ के बैठे हैं। कभी इसका भाव नहीं है कि जिस जगत में जितना सारी वस्तु दिखाई पड़ता है, हम इसका भोगता नहीं है, हम इसका भोग नहीं कर सकता, एकमात्र भोगता है भगवान। जग्गो वै विष्णु, जग्गो का मूल पुरुष विष्णु है। जग्गो किसके लिए किया जाता है? तमाम तमाम जो इन हवन हो रहा है किसके लिए? भगवान विष्णु का संतुष्ट के लिए। लेकिन वो जानते हैं, ये सब समझते ही, जितना सारे तमाम दुनिया का चीज है, तमाम हमारा भोग का समान है।
चाहे खिति अपो तेज मरुद भोम चंद्र सूर्य ग्रह नक्षत्र पशु पक्षी वृक्षलता तमाम हमारा भोग का समान है, हम एंजॉय करेंगे। समझा? तमाम चीज हमारा भोग का समान बन जाए, ये मेरा इच्छा है। कभी भी सोचने के लिए समय नहीं है, ये जगत किसका है, कहां से आया है, ये जगत किस कारण है, ये समझता नहीं। लेकिन जो परमहंस गुरु वैष्णव है या निष्किंचन वैष्णव जानते हैं, वस्तुतः ये जगत जगदीश्वर का सेवा का उपकरण है, आइटम है। यहां तक कि भगवान खुद भी सोचते हैं कि ये हमारा कुछ नहीं है। साक्षात भगवान भी सोचते हैं, जो दुनिया का जितना सामान है यह है तो भगवान का ही भोग के लिए सामान है। लेकिन फिर भी भगवान कहते हैं रामचंद्र, नहीं नहीं हमारा नहीं है, ये जगत हमारा नहीं है, ये सब ब्राह्मण वैष्णव का बंटवारा कर दिए रामचंद्र जी। कितना सुंदर भगवान का विचार है कि भगवान अगर ना सिखाए तो कौन सीखेगा। ऐसा करके तमाम बद्ध जीव उलझ रहे माया में, माया पे उलझ गए, सोचने का समय नहीं है कि ये किसका है, किस लिए है। ये नरोत्तम ठाकुर महाशय जी कीर्तन में सुंदर लिख दिए, ये पुण्य से सुखेर धाम नालोयो तार नाम। समाम दुनिया अपना ये जगत का, यह जगत, यह मटेरियल जगत का एंजॉयमेंट और सॉरी छोड़ने का बाद यह जगत पर जगत, पर जगत मैंने अगले जन्म का पूंजी बनाना चाहते हैं। उसका पूंजी क्या है? बोले कोई सत्कर्म करे, पुण्य कर्म करे, पुण्यों के द्वारा संचित जो ये पावर है, हैं, इसके द्वारा वो ऊपर ऊपर लोग में जाने का कोशिश, वहां स्वर्ग है, इधर है उधर है, वो एंजॉयमेंट करने के लिए अपना यूज करे। लेकिन नरोत्तम ठाकुर जी ने कह दिए कि पुण्यों से सुखेर धाम ना लोइयो तार नाम। पुण्यों सुख की धाम है, पुण्यों करके क्या करोगे? पुण्य होने का साथ साथ तुम्हारा बंधन भी पक्का हो जाएगा, क्योंकि पुण्य करने का मतलब तुमको ऊपर लोग मिले एंजॉयमेंट के लिए, एंजॉयमेंट करते करते उसके बाद बंधन और गाढ़ा हो जाएगा, डबल बंधन हो जाएगा। एक गरीब का लड़का रास्ते में पड़ा हुआ है, उसका वो तो है तो गरीब, उसका तो कोई परवाह नहीं है, लेकिन जो भोग राग करके करते करते एकदम अंतिम समय तक भोग किया, उसको जरा सा भी कष्ट हो जाए तो एकदम पागल बन जाता कि किसका अभ्यास नहीं है। समझा? ऐसा करते करते नरोत्तम ठाकुर जी ने कहे पुण्यों का बात मत कहो जी, क्योंकि पुण्यों ये भोग, ये पुण्यों से सुखेर धाम नालो ये तार नाम, इसका नाम उठाना नहीं, क्योंकि इसमें और दिक्कत बढ़ेगी। क्यों? बोले बंधन और गाढ़, और पाप अगर कर लिया तो इतना अत्याचार जोमराज जी इधर उधर ये जगत में वो जगत में बहुत अत्याचार भी मिलेगा, इतना पनिशमेंट इतना। उसका बार अगर बुद्धि सही हो जाए कि कितना कष्ट हमको भोगना पड़ा, कितना कष्ट झेलना पड़ा हमको, और नहीं चाहिए, ऐसा करके बस कर दिया तो उसका बस चलेगा आगे। अगर बस कर दिया तो आगे बस चलेगा उसका जिंदगी का बस, यही एक सुविधा है। इसे नरोत्तम ठाकुर जी ने बताया बिल्कुल कभी पुण्य पाप इसका मात बात उठाना नहीं। क्यों? ये हमारा कोई मकसद नहीं है, हमारा चाहिए सेवा। सेवा नहीं है तो ऐसा तपस्या करके हम क्या करें? सेवा अगर है तो तपस्या दिखा के हम क्या करें? हैं? सेवा अगर मिल गया तो तपस्या क्या काम का है?
आराधितो यदि तपसास ततस्किम नाराधितो यदि तपसास ततस्किम अंतर बहिर यदि तपसास ततस्किम नान्तर बहिर जतो तपसास ततस्किम। आराधितो यदि भगवान आराध भगवान हमारा हमसे हमारा सेवा से रिझ गया संतुष्ट हो गया तो हम तपस्या देखेंगे क्या करें। आराधितो यदि तपसास ततस्किम नाराधितो अगर हम बहुत तपस्या दिखा भगवान रे भगवान संतुष्ट नहीं कर पाया पूरा गलती तो फिर क्या फायदा है। आराधितो यदि तपस्किम नाराधितो यदि तपस्त अंतर बाहर यदि अंतर और बाहर में अगर भगवान का स्फूर्ति है तमाम दुनिया मेरा अपमान करे कुछ भी करे हमको क्या आता जाता क्यों सेटिस्फेक्शन तो अंदर का है। बाहरी दुनिया तो अपमान करने के लिए खड़ा हुआ है क्योंकि साधु का आचरण जो है उसका खिलाफ है वो एंजॉयमेंट चाहता है साधु का आचरण बहुत कठोर है। अंतर बाहर जो तो अंतर बाहर में भगवान अगर विराजमान है तपस्या दिखा के क्या करें। अगर अंतर बाहर में किसी जगह भगवान का दर्शन ही नहीं मिले अंतर का अनुभव तक दर्शन कई किस्म का होता है। भगवान बहुत चालू है बहुत चालू। कभी विश्वनाथ चतुर्थी का सब चर्चा हो गए गीता का बात गीता चर्चा पूरा हो जाए दिखाएंगे कैसे सुंदर माने भगवान अगर अंतर में संतुष्ट है तो भक्तों के लिए जिंदगी बहुत सुंदर बन जाता है स्वीट। चाहे बाहर में दर्शन ना दे कि तो लगता है कि भगवान खड़ा हुआ है समझा ऐसा लगेगा कि साक्षात भगवान बाहर में खड़ा हुआ है। ये भी कम नहीं है प्रत्यक्ष अनुभूति परोक्ष अनुभूति और अपरोक्ष अनुभूति ये तीनों चीज काल चर्चा करेंगे। प्रत्यक्ष अनुभूति क्या है परोक्ष अनुभूति क्या है अपरोक्ष अनुभूति के लिए कर्दम ऋषि घर छोड़ के चला गया। जब भी घर में साक्षात कपिली महाराज का प्रकट भय साक्षात कपिली महाराज प्रकट भय फिर भी गए अपरोक्ष अनुभूति जो भी है। तो इधर जो है चर्चा करते करते जो श्लोक हमने बताया था इसका माने क्या है। तस्सैव हेतः प्रजतेत कोविदो न लभ्यते यद् भ्रमताम परियदः तल्लभ्यते दुःखवत् अन्नतः सुखम कालेन सर्वत्र गभीररंहसा। महाराज तस्सैव हेतः प्रजतेत कोविदो कोविद मतलब तत्व कोविद कोविद जिसको पता है अनुभव है तत्व विज्ञान अनुभव में उतार आया जिसके जिंदगी है न लभ्यते यद् भ्रमताम परियत ऊपर नीच ऊपर नीच ऊपर नीच कभू प्रजा कभू है न जैसे कबू स्वर्गे कोरबु नरक वृंदावन दास प्रणन कृष्णनाथ कबीर जोस्वामी लिखे हैं ऊपर नीचे जाओ जाते जाते 84 लाख योनि भटकते रहते हैं जीव। आ तस्व हेतु प्रयत्त तस्व एव हेतु हो इसीलिए वास्तविक जो तत्व ज्ञानी व्यक्ति इस वस्तु को प्राप्त करने के लिए प्रचेष्टा में लगे हुए हैं तस्सैव हेतः प्रयतेत कोविदः प्रयतेत प्रकृष्ट रूपे यत्न यत्न माने क्या वेरी केयरफुली चेष्टा करते रहते हैं प्रयतेत कोविदः साधारण आदमी नहीं कोविदः जो न लभ्यते यद यद भ्रमताम उपरियद यद वस्तु भ्रमताम उपरियद ये ब्राह्ममान अवस्था में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कबू राजा कबू प्रजा कबू धनी कबू दरिद्र कबू स्त्री कबू पुरुष कबू पशु कबू पक्षी पक्षी बन पंछी बन गया कीड़े मकोड़े बन गया ऐसा ये तत्सई वह तो प्रयत तो कोविदो न लभ्यते यद् ये भ्रमण करते करते 84 लाख योनि
जो चीज प्राप्त करना ऑलमोस्ट असंभव है, इसी के लिए तत्वज्ञानी व्यक्ति प्रयास प्रचेष्टा में लगे हुए हैं। इसीलिए जो उसको मिलता ही नहीं, तस्यैव हेतुः प्रयतेत गोविंदो न लभ्यते यद् भ्रमताम उपरियत। और अगर जोर जबरदस्ती प्रचेष्टा करे दुनिया का आदमी, तद लभ्यते दुःखवत् अन्नतः सुखम। तल्लभते दुःखवत् अन्नतः, ऐसा सुख मिला जिसका परिणाम है दुख। सुख है ही नहीं लेकिन वो सुख समझते। तल्लभते वो सुलाभ करते हैं, दुःखवत् अन्नतः सुखम कालेन सर्वत्र गभीरम। ये जो काल है महाकाल, ये अपना पदविक्षेप, पदविक्षेप माने एक एक करके मार्च, महाकाल अपना मार्च करते चल रहे हैं, अपना आगे बढ़ रहा है, एकदम मार्च करके चल रहा है, लेफ्ट राइट करके। कालीन सर्वत्र गभीर रंग सा, ये काल जो है, काल का प्रभाव कहाँ नहीं है दिखाओ, काल का प्रभाव कहाँ नहीं है, ब्रह्मा से लेकर चटी तक सब जगह है। काल का भय से भागने का कोई जगह है ही नहीं। इसीलिए गीता ठाकुर जी का गीता चर्चा हो रहा था, और गीता में उधर भगवान श्री कृष्ण को अर्जुन शिष्य अपना एक प्रश्न रख दिए, जे जिसका जोगाड़ूड़ होने का बाद अगर वो सक्सेस नहीं हो पाया तो क्या होगा। जोगाड़ूड़ हो गया, कुछ दिन तक किया निष्काम कर्म आदि सब करके, निष्काम कर्म वो पहला चीज है जोग का, नहीं तो जोग का कोई कनेक्शन ही होगा नहीं। तो ऐसा करते करते संशय संदेह आया कि अगर जोगाड़ूड़ होने का बाद अगर किसी को सिद्धि नहीं मिली तो क्या हो सकता, क्या वो गिर जाए, क्या वो निश्चिन्न हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा क्या। कश्चिन्नो वयो विभ्रष्टश्चिन्नाभ्रमिव नश्यति अप्रतिष्ठो महाबाहो विमूढ़ो ब्रह्मणः पति। ब्रह्म प्राप्ति का उपाय स्वरूप जो योग कर्म ओ योग मार्ग से भ्रष्ट हो गया, शायद उभय से विभ्रष्ट हो गया और साधन रूप आश्रय विहीन हो गया। छिन्नाभ्र इव, जैसे एक बादल का पूरा एकदम झुंडू चल रहा है, उसमें एक टुकड़ा जो बादल है अलग हो गया। छिन्नाभ्रम इव, अभ्रमण मेघ, टुकड़ा मेघ उससे अलग हो गया, ऐसा कि वो नष्ट हो जाता है, न नश्यति कचित, क्या नाश प्राप्त होता नहीं क्या, ऐसा प्रश्न किया। इसका उत्तर में भगवान बताएं कि अर्जुन बोले कि इस विषय में मेरा संशय पैदा हो रहा है, एतत् में संशयम कृष्णो छेत्तुम अर्हसि अशेषतः, माने संशय का समाधान हुआ किंतु अभी भी जड़ में कुछ समस्या रह गया, ऐसा समाधान नहीं चाहिए। तो छेत्तुम अशेष एतत् में संशयम कृष्णो छेत्तुम अर्हसि अशेषतः, अशेषता मतलब उसका कोई आफ्टर इफेक्ट नहीं रहनी चाहिए। एतत् में संशयम कृष्ण, इस विषय में मेरा संशय पैदा हुआ, और छेत्तुम अर्हसि अशेषतः, आप जो है ये संशय का जड़ से आप उखाड़ के फेंक सकते हो, समाधान कर सकते हो।
तद अन्न संशय छेत्वा न ही उपपद्यते। भगवान तुम छोड़कर किसका ऊपर मैं भरोसा करूं, किसका ऊपर मैं भरोसा करूं। तद अन्य संशय तद अन्न संशय छेत्वा न ही उपपद्यते। आपका मापिक संशय छेदता कहाँ कहाँ मिलेगा? हाँ हो सकता है संशय का छेदन करने वाले वो तो है ही है, लेकिन मूल तो आप ही है। आप जैसे समाधान का समस्या समाधान कर सकते हो किसी भी समस्या, ऐसा किसका पास हम आशा कर सकता। आप परमेश्वर हो, सर्व कारण कारण हो, सर्वज्ञ हो, कोई देवता ऋषि मुनि वो भी सर्वज्ञ हो सकता है, लेकिन आपका मापिक जरूर नहीं है, क्योंकि अनंत ब्रह्मांड का अनंत समय का कहां कुछ नहीं हुआ। साइमल्टेनियसली एट ए टाइम भगवान को पता है, ऐसा पावर कोई ऋषि मुनि किसी देवता का हो सकता है? इन्फिनिटी ब्रह्मांड का जहां जैसे कुछ भी हो सकता, सब भगवान का एट ए टाइम पता है साइमल्टेनियसली। सो आप छोड़ के समाधान करने वाले कौन हो सकता? और भगवत जी महाप्राण का चर्चा किया जाए तो उधर पहला स्कंद का पंचवा अध्याय 17-18 श्लोक में देवर्षि नारद जी श्री व्यासदेव जी महाराज को बताए थे। देवर्षि नारद का सामने व्यासदेव जी महाराज, देवर्षि नारद जी का सामने व्यासदेव जी महाराज जी का अनमोल कथा बोले। जब भी गुरु है ये तो नित्य जगत का है, कौन गुरु कौन शिष्य। नारद जी महाराज देवर्षि नारद का सामने व्यासदेव जी बताए थे, त्यक्त्वा सधर्मम चरणं भजम हरेहेर भजन अपक्व अथो पतित ततो यदि यत्रो कोबा अभद्रम अभुद अमुष्य किंग कोबा अर्थो आप्तो अभजताम सधर्मतः। त्यक्त्वा सधर्मम चरणं भजम हरेर भजन अपक्व अथो पतित ततो यदि, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। देवर्षि नारद जी के सामने व्यासदेव जी कहते थे कि जे सधर्म परित्याग पूर्वक हरिभजन करते करते अगर हरिभजन सक्सेसफुल नहीं हुई, नहीं हो पाए, पतन हो गया, इसमें हरिभजन भी नहीं हो पाया और सधर्म भी हुआ नहीं, ये दोनों बात आया। हरिभजन होता नहीं आ सधर्म वर है। इसका उत्तर में जब व्यासदेव जी महाराज नारद जी के सामने ऐसा प्रश्न रख दिया कि महाराज सधर्म त्याग पूर्वक अरे हरिभजन करने गया तो पतन हो गया, हुआ नहीं सक्सेस, इसमें तो हरिभजन भी हुआ नहीं और सधर्म पालन भी हुआ नहीं, तो इसे क्या गति का गति? इसका उत्तर में नारद जी ये श्लोक बताया था, त्यक्त्वा सधर्मम चरणाम भजम हरेर भजन अपक्को अथो पतित ततो यदि। अगर सधर्मो त्याग किया भगवान का हरि का चरणाम भजम हरेर भजन, भजन मीन करते करते कंटिन्यूअस जिघन स्पृशन है ना, ये जो है ये सब कंटिन्यूअस भजन माने भजन करते करते हैं, गच्छन ये सब चलते चलते,
ये सब भाव है। तो अगर इधर लिखा हुआ है त्यक्त्वा त्यक्त्वा स्वधर्मम चरणाम भजम हरेर भजन अपक्को अथो पते तो अर्थात अपक्क अवस्था है, पक्को हुआ नहीं, सक्सेस हुआ वो नहीं, सिद्धि नहीं मिली, हो गया मौत आ गया। नारद जी महाराज कह रहे हैं कि तत्रो कोबा अभद्रम अभूत अमुष्य किंग, उसका अभद्र अमंगल क्या हो सकता है, उसका अमंगल क्या है, काय बात की, यत्रो को बा अभद्रम अमुष्य किंग को बा अर्थ हो आप तो अभजताम सधर्मता। अगर सधर्म पालन करते करते हरिभजन वास्तविक नहीं किया तो उसका पतन हो गया, को बा अर्थ हो आप तो भजताम सधर्मता, सधर्म पालन कर मर गया, कुछ भगवत भजन के बारे में सुना ही नहीं, अच्छा सुना ही, कुछ विचार ही नहीं किया, इसमें क्या लाभ है। और अगर अगर भजन एक्चुअल को बा अर्थ हो आप तो अभजताम सधर्मत अवय, वो अगर हरि भजन करते करते सधर्मों का पालन भी नहीं किया ठीक से तो उसका क्या नुकसान हो सकता। और अगर है यत्रो को बा अभद्रम अमुष्य किंग को बा अर्थो आप तो अभयताम सधर्मता, सधर्म पालन किया हरिभजन नहीं किया ठीक ठाक से क्या लाभ हो सकता। तो इसलिए त्यक्त्वा सधर्मम चरणाम भजम हरेर भजन अपक्को अथो पते तथो यदि तत्रो को बा अभद्रम अभूत अमुष्य, इसका क्या अभद्र अमंगल हो सकता है, अको बा अर्थो आप तो अभयताम सधर्मत, सधर्मो पालन किया और हरिभजन ने किया को क्या मिल सकता है इसका, को बा अर्थो आप तो अभयताम अभयताम सधर्मत। तो ऐसा करके बताया कि देखो हरिभजन छोड़ के कुछ रास्ता है ही नहीं, पहले भी बताया भगवान उत्तर दिए, जोगो भ्रष्टो व्यक्ति जोगो भ्रष्टो व्यक्ति जिसका जोग सक्सेसफुल हो नहीं पाए पिछले जन्म में या तो इस जन्म में कुछ भी हो, भगवान पहले कह दिए कि तादृशो जोग भ्रष्टो व्यक्ति का यहलोक परलोक कुत्रापि कदापि इसका दुर्गति हो नहीं सकता, कई भी जगह उसका विनाश नहीं है। अगर इधर पूर्व पक्ष होता है ये तो फिर इसका गोती क्या होगा, गोती क्या है, क्या गोती लाभ होता है। इसके उत्तर में कहते हैं कि जो लोग अल्पकाल थोड़ी समय तक जो अभ्यास पर टिके रहे और भोग वासना क्रांत हो के विषय स्प्रिहा के कारण सधर्मानुष्ठान शिथिल प्रयत्न सधर्म वो शिथिल हो गया, उसका जोग भ्रष्ट हो गया थोड़ा ना कामयाब नहीं हो पाए, ये लोग जो है पहले विषय समूहों भगवान का उद्देश्य में भगवत उद्देश्य में अर्पण करने का अभ्यास किया, हो सके कि थोड़ी दिन तक पहले विषय समूहों भगवान के उद्देश्य में समर्पण पूर्वक निष्काम सधर्मो जाजन प्रारंभ किए थे पहले, और पहले ही भगवान बता दिए कि ऐसा मापिक अगर महत उद्देश्य लेके कुछ किया, ऐसा मापिक महात्मा महत्ववशत्वी यमन गीता में पहले ही बता दिया भगवान, पहले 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 बहुत पहले नेहाविक्रमणाशो प्रत्यायो न विद्यते, पहले जब कर्मयोग का चर्चा हो रहा था नेहाविक्रमणाशोस्ति प्रत्यायो न विद्यते, इसका विनाश होने का कोई चांस ही नहीं है
और पुत्ता भयम इसका पनिशमेंट कैपिटल पनिशमेंट होने का कोई चिंता है। नेहाविक्रमण आसो प्रताप भयम न विद्वत प्रताप भय मान उसका गलती का जो प्रायश्चित पनिशमेंट वो भी नहीं मिलना। इसको अधोगति नीच नीच जिन नीच नीच जोनी में जाने का कोई चांस ही नहीं है, क्योंकि हो सके कि अल्पकाल बहुत थोड़ी समय ये महत धर्म का अभ्यास किए और महत धर्म का अभ्यास के कारण अश्वमेधाधि यज्ञकारी व्यक्तिगणों का प्राप्त पुण्यलोक समूह अनायास प्राप्त होकर वहां बहुत दिनों तक बसवास करते। जितना पुण्य है कैपिटल डिपॉजिट है पुण्य का वहां बासपूर्वक एंजॉयमेंट करते, बासपूर्वक बहु वत्सर भोग सुख आदि एंजॉय करके परिणाम परिणाम ऐसा समझा कि ये कुछ भी नहीं है। मैंने मतलब परिणाम में भोग वितृष्णा हो गया, अगर ऐसा हुआ तो जैसे सौबरी ऋषि अपराध के कारण एंजॉय मिलने लगे हुए, लेकिन अंतिम में बड़ा दुखी होकर इतना रोया है कि हम 60,000 बरस का भजन पल भर में गंवा दिया, हाय हाय भगवान हाय हाय हमने गंवा दिया। तो ऐसा महत्कर्म अभ्यास ये जो है पुण्यलोक ऊपर जाओ बहुत सशती समाहा बहुत दिन सब ऊपर लोकों में बासपूर्वक बहुबत्सर भूख शोक वहाँ का जो एंजॉयमेंट है वहाँ का जो एंजॉयमेंट है ये करके परिणाम में अगर भगवत वितृष्णा हो गया कि हो गया कुछ नहीं रखा इसमें उस समय वहां से सुचि मताम गे सुचि अर्थात सधर्म निरतो योग अभ्यासेर योग्य ब्राह्मण ऐसा कोई अच्छा खासा ब्राह्मण जो योगोपास में लगे हुए हैं अथवा श्रीमान धनी श्रीमताम गे श्रीमताम माने श्री श्रीमताम जिसका बहुत श्री है धन दौलत प्रतिपत्ति बहुत है ऐसा श्रीमान धनी बा राजा का घर में जन्म लेते हैं श्रीमतांगी है वहां फिर पूर्व अभ्यास के कारण सदाचार संपन्न होकर पुनः पूर्व जन्म में जो संस्कार है उसके कारण फिर उसमें अट्रैक्शन मिलता है वो जीवात्मा का और करूं प्रयास प्रचेष्टा। धोनी राजा का घर में सिमताम गेहे जन्म लेने के बाद वहां सदाचार संपन्न होकर पुनः योग अनुष्ठान करके उत्तम गति को प्राप्त करता है। पूर्व संस्कार के अनुसार उसका स्वाभाविक रूप में अंदर में इंस्पिरेशन मिलते रहते फिर वो जहां से छोड़ा वहां से शुरू करे योग अनुष्ठान करके उत्तमा गति को प्राप्त करता है। यहां विश्वनाथ चतुर्वेदी कह रहे हैं क्षेत्र इस समय पक्को योगी भोगेच्छा हैले क्षेत्र इस समय अगर पक्का योगी है भोगेच्छा होकर हो गया जैसे उदाहरण दिया सौभरी का करदम सौभरी ये तो योगी है लेकिन भोगेच्छा हुआ चलो कोई बात नहीं समझा। सेक्षेत्रे इसी समय पक्को योगीर
का भोगेच्छा होने का साथ होने से जो भ्रम से जोग अगर चला गया तो ह्यूज भोग मिलता है, आसातीत आसातीत तो भोग मिलता है। किंतु परिपक्व योगी भगेच्छा किंतु परिपक्व योगी का भगेच्छा का असंभावना, परिपक्व योगी कभी भी भोग नहीं चाहता क्योंकि जाने भोग मतलब डिप्रेशन, भोग मतलब डाउनफॉल। इसे लिखे विश्वनाथ चतुर्वेदी, किंतु परिपक्व योगी का भोगेच्छा भगेच्छा असंभवता हेतु, इसका अंदर में भोगेच्छा पैदा हो नहीं सकता क्योंकि उसका नाम मुख्य इच्छा है। फिर भी इसमें एक चांस है, कई कई योगी किंतु द्वैवाद बाय चांस, ये तो यूजुअली नहीं हो पाता, कभी कभी कोई योगी परिपक्व योगी किंतु द्वैवाद भोगेच्छा होने का साथ साथ जैसे कर्दम सौवरी प्रभृति उदाहरण भोगो कथितो, ऐसा हो सकता। कर्दम ऋषि भोग का विषय में लिखा हुआ है, मानदाता पागल हो गया, बोले क्या बात है ना मनु महाराज, और कर्दम ऋषि का बारे में पागल हो गया देखे मनु महाराज, और सोवर ऋषि का जो जो वैभव ये देख के पागल हो गया सारे दुनिया, मानदाता भी पागल हो गया, बोले कैसे संभव है ऐसा जोग विभूति। कर्दम ऋषि का भोग का विषय में भागवत जी महापुराण तीसरा अध्याय में तेईस नंबर अध्याय में वर्णन किया गया, कितना सुंदर, बाप रे बाप, ये कोई सर्व का देवता का भी संभव नहीं है। और सौवरी ऋषि का भोग का बारे में भी भागवत में नौवा स्कंद में छ अध्याय में 39 से 53 तमाम विचार बनाया हुआ है। कैसा एंजॉयमेंट है, हैरान करने वाला एंजॉयमेंट। और 42 नंबर श्लोक में भगवान बताए हैं, अन्य 41 नंबर बताया था ना, पुण्यो प्राप्पो पुण्यो कृताम लोकानुषित्वा शाश्वती ही समा सुचीनाम सिमताम गेहे जोग भ्रष्टो अभिजायते, इसका चर्चा हो गया अभी। प्राप्पो पुण्य कृतम लोको अगेन, प्राप्पो पुण्य कृतम लोकानुषित्वा शाश्वती ही समहा सुचीनाम समताम गेहे जोगो भ्रष्टो अभिजायते, इसका चर्चा हो गया। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि अगर कोई धोनी का घर में जन्म हुआ हो गया, अथवा यह भी हो सकता है कि योगिनाम एव कुले भवती धीमताम, अथवा योगिनाम एव कुले भवती धीमताम एतद ही दुर्लभतरम लोके जन्मो जदिदृशम, अथवा तत्वज्ञान निष्ठो कोई योगी का वंश में जन्म हो सकता, ऐसा जन्म बहुत रेयर है। ऐसा जो जन्म है यह लोक में निरतिशय सुदुर्लभ, बहुत दुर्लभ, यह असंभव है। सो अथवा जोगिनाम एव कुले भवती धीमताम एतद ही दुर्लभतरम लोके जन्मो जदिदृशम, ऐसा मापिक जन्म जो है बहुत रेयर है। श्रीला सच्चिदानंद भक्तिवेदांत ठाकुर कह रहे हैं कि
चिरकाल अभ्यास के बाद मतलब बहुत दिन तक अभ्यास करने का बाद बहुत दिन का अभ्यास किया चिराभ्यास का बाद जिसका योग भ्रष्ट हो दशा आ जाता है जिंदगी में मतलब जिन्होंने योग भ्रष्ट हो जाता है वो ज्ञानी तत्वज्ञानी ज्ञानी योगी गणों का घर में जन्म लेता है। इसी प्रकार सत्कुल में जन्म लाभ करना अतीव दुर्लभ सुदुर्लभ है, सोच भी नहीं कर सकते, क्योंकि यहां जन्म होने का साथ साथ प्रथम से ही पहले से ही उच्च संग के कारण जीवों का लिए बहुत ऊंचा जाने का रास्ता खोल जाता है। दुर्लभतर जन्म तो बोला लेकिन किसने जन्म तो जेहेतु इस कारण क्या है मैंने उस जगह जन्म ग्रहण करने से वेरी इजीली बहुत अनायास पहले से ही उच्च संगवशत जीवन जिंदगी का जो मकसद है उन्नति का जो संभावना है ये सब बन सकता है, बहुत रेयर, ये अगर हो गया तो अच्छा है। अगले श्लोक में बताया तत्रो त्वं बुद्धियो तत्रो त्वं बुद्धियोगं लवते पौर्वदेहिकं जतते च ततो भूयो संसिद्धौ कुरुनन्दन। तत्रो उस समय त्वं बुद्धियोगं लवते पौर्वदेहिकं पहले ही जन्म का किया हुआ अभ्यास के अनुसार इसका अंदर में भाव आ जाता है, ख्याल आ जाता है। तत्रो अर्थात जिस कुल में जन्म गर्म ग्रहण करेगा तत्रो त्वम बुद्धि योगम लभते पूर्व देहिकम पूर्व जन्म का जो बुद्धि योग है ये द्वारा हृदय में प्रकट हो जाएगा, क्योंकि आत्म शिक्षा जो है आत्मा का साथ रह जाता है, आत्म शिक्षा कभी नाश नहीं होता ना, रह जाता है। जैसे गजेंद्र का बाद उठाया था उस दिन, गजेंद्र इतना कष्ट मिलने का बाद अंतिम में हार मन गए, अंतिम में हार मन गए और ठाकुर जी को पुकारा क्योंकि अगले जन्म में इसका प्रैक्टिस है, हो सके कि नुकसान हो गया लेकिन अगले जन्म में प्रैक्टिस है, इसलिए गजेंद्र मोक्षण गजेंद्र जी महाराज का बारे में लिखा हुआ है जजाप परमम जप्यम प्राग जन्मानुशिक्षितम जजाप परमम जप्यम और जप करना शुरू कर दिया परम जजाप परमम जैसे परम पुरुष का बारे में जजाप परमम जप्यम प्राग जन्मानुशिक्षितम पहले जन्म में शिक्षा लाभ हुआ था इसका अनुसार वो चेष्टा करे और फिर तत्रो तम बुद्धि योगम लभते पौर्वदेहिकम जतते च तत भूयो संसिद्ध कुरुनंदन। ये दोनों किस्म का जन्म का बारे में जो बताया सिमताम गिहे और जोगी नाम ये जोगी अच्छा ऊंचा किस्म का जोगी के गृह में ये पूर्वोक्त उभय किस्म का जन्म में पूर्व शरीर का जो संस्कार का अनुसार
से आत्मनिष्ठ बुद्धि योग को प्राप्त करता है ऑटोमेटिक। तदनंतर सिद्धि लाभार्थ अधिकतर यत्न करते हैं। ऐसा करके बताया या पूर्व प्रकार उभय प्रकार जन्म में ही उभय प्रकार एक तो धनी का गया में विशुद्ध होने का दिन और जोगी नाम बहुत इधर बताया अथवा जोगी नाम है वो कुले भवती अथवा जोगी नाम है वो कुले भवती धीमताम एतद ही दुर्लभतरम लोके जन्मो जदिदृशी। ऐसा मभिक जन्मो बहुत रेयर है हो ही नहीं सकता। और ऐसा अगर हुआ तत्रो त्वम वही जीवात्मा बुद्धि संयोगम लभते पूर्व देहिगम पूर्व जन्म में जहां से छोड़ा है उसका लिंग बैठता है इधर। तत्रो त्वम बुद्धि योगम लभते पूर्व देहिगम पूर्व जन्म का जो संस्कार है वो बैठता है अभी। इसका बाद जतते च ततो भूयो फिर कोशिश करते हैं जतते च ततो भूयो वहां फिर से प्रयास प्रयास प्रचेष्ट में लग जाते हैं। जतते च ततो भूयो संसिद्धौ कुरुनंदन हे कुरुनंदन फिर संसिद्धि के लिए आगे बढ़ते हैं। भक्तमोहन ठाकुर जी ने कहे हे कुरुनंदन एक जीवात्मा उसी जगह में इंपॉर्टेंट जगह में जन्म होने के बाद पूर्व दैहिकम बुद्धि योगन पूर्व देहो में जो मिला था गुरुजी से सब ले लेता है विचार बनाता है हृदय में। अतः नैसर्गिक रुचिक्रमे योग संस्थिति का लिए उसका जो प्रयास प्रचेष्टा रहता है वही प्रकार जत्नवान था गया। और चक्रवर्ती बात श्री चक्रवर्ती भागवत जी महापुराण में लिखा हुआ है जे देहे स धातु विगमे अनु विशीर्ण माने बोमे बो तत्रो पुरुषो न विसिर्जते अजह। चक्रवर्ती बात जी ने बताए यदि अगर भक्ति योग और ज्ञान योग साधन करते करते प्रयन प्रयन तत्व लाभ करने का पहले अगर देहो भंग हो गया देह शरीर छूट गया तो भक्ति ज्ञानादि साधन वसनानुयायी वसन अनुसार भक्ति ज्ञान आदि साधन वसनानुयायी समुचित स्थान में रहकर पुनराय अगेन तत्त साधनोपयोगी देह लाभ करे साधन करने के लिए जो शरीर मिलते रहता है साधनो तत्व साधनोपयोगी देह लाभ करके साधना के द्वारा अगले जन्म में परब जन्म में सिद्धि लाभ करते हैं। तत्रो त्वं बुद्धि योगम लभते पौर्व देहिकम जतते च ततो भूयः संसिद्धौ कुरुनंदन। इसका बाद बताया अगले श्लोक में पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते हि अवसौ अपि स। जैसे गजेंद्र का बारे में लिखा हुआ है जजाप परम जप्यम प्राग जन्मानुशासितम प्राग जन्मानुशासितम गजेंद्र मोक्षम सेवा शुरू किया गजेंद्र मोक्षम भगवान का नाम पूर्व जन्म में भगवान का ध्यान नाम बहुत कुछ किया भजन और जो सब मंत्र गुरु जी से मिला था और याद हो गया इसीलिए लिखा हुआ है
जजाप परणम जपरमम जप्यम, परम जप करने वाले जो मंत्र है जजाप परमम जप्यम प्राग जन्मानुशिक्षितम, पूर्व जन्म में जो सीखा था, ये भगवत तत्व ज्ञान हो, भगवत संकरण तो ज्ञान हो, आत्मा का साथ रह जाते हैं। विश्वनाथ चतुर्वेदी कहते हैं यदि अगर भक्ति योग ज्ञानादि साधन करते करते अपना लक्ष्य पूरा होने का पहले प्रयोजन लाभ का पूर्वे शरीर छूट जाता है, इस समय भक्ति ज्ञानादि साधन वसनानुजायी समुचित स्थान में पुनराय तत्त साधनोपयोगी देहो शरीर को लाभ करता है। समुचित स्थान पुनराय तत्त साधनोपयोगी देहो शरीर लाभ करके साधना के द्वारा परजन्म में सिद्धि लाभ सिद्धिलाभ करते हैं। यहां अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते ही अवसो ही स, पूर्वाभ्यासेन पूर्व अभ्यास के कारण तेनैव ह्रियते, पूर्वजन्म एव हियते मैंने आकृष्ट, पूर्व जन्म में जो संस्कार उसी में हुए फिर आकर्षण अंदर में पैदा हो जाता, पूर्व अभ्यास के कारण तेनैव ह्रियते आकर्षण अनुभव करता है ई अवसयोपी। जैसे कि लगता है कि कौन सी एक तो पावर है हमको लगा दिया, पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते अवसो ओपी स, किसी ऑब्स्टैकल बाधा विपत्ति के कारण मोक्ष साधन विषय में अनिच्छुक इच्छा अगर नीचे चला गया, इच्छे नहीं होने से मुश्किल मोक्ष साधन विषय में अनिच्छुक अगर है, फिर भी पूर्व पूर्व जन्म संस्कार के प्रभाव के द्वारा स्वाभाविक रूप से मोक्ष पद का ओर बढ़ते हैं, मोक्ष पद आकृष्ट हो जाता है, वे योग विषय में जिज्ञासु मात्र होने से भी बाहरी नजर में लगता है कि ये योग विषय जिज्ञासु मात्रो वे योग विषय जिज्ञासु मात्र होने से वेदोक्तो कर्म मार्ग अतिक्रम करके अवस्थान करते रहते हैं। जब भी है बाहरी दृष्टि में आकर्ष इनो बंधन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो पूर्व जन्मों का अभ्यास का अनुसार आकर्षण अनुभव करते रहते हैं। बहुत सारे बाधा विपत्ति अगर है सामने, फिर भी मोक्ष साधन विषय में अनिच्छुक वर्तमान अवस्था में है, फिर लेकिन पूर्व देहार्जित संस्कार के प्रभाव के द्वारा स्वाभाविक रूप से मोक्ष पद के ओर बढ़ते रहते हैं, आकृष्ट होते रहते हैं। वे योग विषय जिज्ञासु मात्र होने से भी वेदोक्तो कर्म मार्ग अतिक्रम करके अवस्थान करते हैं, क्योंकि ये जो पूर्व संस्कार के अनुसार ये योग का विषय जिज्ञासु मात्र लगता है कि वो जिज्ञासु हैं, फिर भी पूर्व जन्म का प्रभाव के कारण कर्म मार्ग अतिक्रम करके वो विराजमान रहते हैं। पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते ही अवसो ही स जिज्ञासु रूपी योगस्य शब्द ब्रह्माति वर्तते,
जिज्ञासु बाहरी दृष्टि में जिज्ञासु बन के हैं, क्योंकि पहला जन्म की याद नहीं है। जिज्ञासु रूपी जगस्व शब्द ब्रह्माति वर्तते, बलदेव विद्याभूषण जी ने कहे हैं जोगस्व जिज्ञासु रूपी तू जोगभ्यासितुम प्रवृत्वः शब्द ब्रह्म सकाम कर्म निरूपकम वेदो मोती मोतिर्वर्तते त्वं न श्रद्धाती अर्थो। कारण यह लिखा हुआ है पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते हि अवसो हि स पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते हि अवसो उपि स जिज्ञासु रूपी योगस्य शब्द ब्रह्माति वर्तते। विश्वनाथ चतुर्वेदी कहते हैं जे पूर्व अभ्यास के कारण, जेहेतु पूर्व अभ्यास है, वो योगी पूर्व अभ्यास के द्वारा ही योग विषय में आकृष्ट हो जाता है, अवास अनोइंगली, कोई उसका ऊपर प्रेशर नहीं डाला, ऐसे ही स्वाभाविक रूप से विवश होकर भी कोई विघ्न अगर सामने आ गया, विवश होकर भी अगर सामने कोई विघ्न आ गया, युक्त तो हो गया विघ्नों के द्वारा युक्त तो होने का इच्छा नहीं रहने से भी थोड़ा बहुत बाधा आ सकता है, लेकिन ये कुछ कर नहीं पाता। आगे चल के योगों का विषय में जिज्ञासु बन जाता है, क्योंकि पूर्व अभ्यास है, याद नहीं है, और जिज्ञासु बन के फिर एप्रोप्रिएटली योग अभ्यास करते करते शब्द ब्रह्म अर्थात सकाम कर्म निरपकक वेद को अतिक्रम करके, बलदेव विद्याभूषण कह रहे हैं कि योग अभ्यास करते प्रवृत्त होके शब्द ब्रह्म अर्थात सकाम कर्म निरपक वेद को अतिक्रम करके, अर्थात वेद के अर्थात सकाम कर्म विषय धर्म के श्रद्धा नहीं करते हुए विराजमान रहते हैं। इसलिए बोलता है जिज्ञासु होके भी योग अभ्यास में लग जाते हैं, लगने के बाद शब्द ब्रह्म अर्थात इस शब्द ब्रह्म का अर्थ लगाया विश्वनाथ चतुर्वेदी स्वकाम कर्म निरपक वेद, वेद तो शब्द ब्रह्म है, शब्द ब्रह्म अर्थात स्वकाम कर्म निरपक वेद को अतिक्रम करके अर्थात वेद के अर्थात सकाम कर्म विषयक धर्मों को श्रद्धा नहीं करते हुए, इसका अंदर में नहीं है आकर्षण। पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते हि अवसो स न पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते हि अवसो उपि स पूर्वाभ्यासेन तेनैव ह्रियते हि अवसो उपि स जिज्ञासु रूपी योगस्य शब्द ब्रह्माति वर्तते, शब्द ब्रह्माति वर्तते अर्थात शब्द ब्रह्म मतलब इसका माने किया है वेद शास्त्र कथित कर्म मार्ग, इसको अतिक्रम करके आगे बढ़ के रहते हैं, इसको अति वर्तते अतः अतिक्रम करके विराजमान रहते हैं। प्रयत्नाद यतो मानस्तु अतः चेष्टा करते से प्रयत्न करने का समय प्रयत्नाद यतो मानस्तु किंतु प्रयत्नमा
प्रयत्नाद ये प्रयत्न करते समय प्रयत्नाद यतो मानस्तु ये प्रयत्न करने समय बहुत केयरफुली चलने समय योगी संशुद्ध किलविसह ग्रेजुअली धीरे धीरे निष्पाप हो जाते हैं, क्लीन शुद्ध हो जाते हैं। प्रयत्नाद यतो मानस्तु प्रयत्न करने का समय योगी संशुद्ध किलविसह जितना सारे पाप का टच हो गया, कितना सारे थोड़ा पाप आ गया, सब संशुद्ध किलविसह सारे पाप का निष्पाप हो जाता है अभी संशुद्ध किलविसह। और अनेक जन्मों संसिद्ध ततोपी है ना, अनेक जन्मों संसिद्ध ततो याति पराम गति, यहां लिखा है। किंतु बहुत यत्न सहकार, यत्न के सहयोग, अतिशय यत्न से योगी क्रमशः धीरे धीरे निष्पाप हो जाते हैं एवं बहु जन्मार्जित योग अभ्यास के द्वारा सिद्ध होके श्रेष्ठा गति लाभ करते हैं। प्रयत्नाद यतो मानस्तु योगी संशुद्ध किलविशः अनेक जन्मों संसिद्ध ततो याति पराम गति। भक्तिमोहन ठाकुर कहते हैं उसी समय प्रकृष्ट यत्नों बड़ा केयरफुली यत्नों लगे चेष्टा में लगे हुए हैं। भक्तिमोहन ठाकुर कह रहे हैं कि उस समय प्रकृष्ट यत्नों सहकार सहयोग अभ्यास करते करते योगी योग परिपक्व हो जाता है और समस्त कषाय पाप का जो गंदगी है सारे दूरीभूत कर देता है, समस्त कषाय दूर होने लग जाते हैं। बहु जन्मों अनेक जन्मों आगे चल के बहु अनेक जन्मों पर्यंत योग अभ्यास करते करते अल्टीमेटली अंतिम में किलविश निष्पाप होकर योगी परम गति रूप मोक्षो को प्राप्त करता है। यही योगों का अमात्रिक फल। प्रयत्नात यततो मानस्तु प्रयत्नात यतो मानस्तु योगी संशुद्ध किलविशः अनेक जन्मों संसिद्ध ततो याति पराम गति। अनेक जन्म संसिद्धि ये धीरे धीरे आगे आगे जन्म में योग अभ्यास करते करते अनेक जन्म पर्यंत योग अभ्यास करते करते अंतिम में बिल्कुल एकदम क्लीन टोटली अवश्य किलविश शून्य होकर योगी परम गोती को प्राप्त करता है, मोक्ष गोती। ऐसे अगले श्लोक में लिखा हुआ है तपस्विभ्य अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपि मतो अधिकः कर्मिभ्यश्चा अधिको योगी तस्मात् योगी भवार्जुन। तपस्विभ्य अधिक योगी एक तपस्वी से भी ऊपर है। तपस्विभ्य अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपि मतो अधिकः, हमारा मत है तपस्वी से भी आगे ज्ञानी से भी आगे। तपस्विभ्यो अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपि मतो अधिकः कर्मिभ्यश्चाधिको योगी तस्माद् योगी भवार्जुन। भगवान कहते हैं योगी एक योगी पक्का योगी तपस्वी से भी तपस्वी गणों से भी श्रेष्ठ है, ज्ञानी गणों से भी श्रेष्ठ है और कर्मगण अपेक्षा भी श्रेष्ठ है। कर्मीगण अपेक्षा भी श्रेष्ठ है, ये मेरा मत है और मेरा ओपिनियन है। सो अर्जुन तुम योगी बन जाओ, तुम्हारा पास हमारा ये है आदेश है, तुम योगी बनो। तस्माद
जोगी भवार्जुन तस्मात जोगी भवार्जुन अर्जुन तुम योगी बन जाओ। भक्तिमय ठाकुर विचार बना रहे ये उत्तम रूप से बहुत गहरा विचार किया जाए तो उत्तम रूप विचार करने से उत्तम रूप से बहुत गहरा विचार करके देखो तो सकाम कर्मगतो तपस्वी अपेक्षा सकाम कर्मगतो तपस्वी अपेक्षा कर्मयोगी श्रेष्ठ सांख्य ज्ञानी अपेक्षा योगी श्रेष्ठ सकाम कर्मी अपेक्षा योगी ही श्रेष्ठ हर हालत में। जोगशून्य तपस्या ज्ञान व कर्म कुछ भी अच्छा नहीं है। योग मतलब भगवान के साथ कनेक्शन रखना, कोई ताल्लुकात नहीं है। तपस्या दिखा रहा है कोई ताल्लुकात नहीं, ज्ञान दिखा रहा है। जैसे हिरण्यक हिरण्यकशिप तपस्या के रावण भगवान का साथ कोई ताल्लुकात है ही नहीं। भक्तिवेन ठाकुर कह रहे हैं कि उत्तम रूप से गहरा विचार किया जाए तो सकाम कर्मगतो तपस्वी से भी कर्मयोगी श्रेष्ठ है और सांख्य ज्ञानी अपेक्षा भी योगी श्रेष्ठ है और सकाम कर्मी अपेक्षा योगी श्रेष्ठ। योगी हर हालत में श्रेष्ठ है। जोगशून्य तपस्या ज्ञान या तो कर्म कुछ भी अच्छा नहीं है। सो अर्जुन को भगवान कह रहे हैं कि तस्माद योगी भव अर्जुन तुम योगी बन जाओ सबसे अच्छा है। बलदेव बुद्ध भूषण जी का व्याख्या का ऊपर आधारित व्याख्या है ये। जे बहु आदमी का एक कंसेप्शन है, बलदेव विद्याभूषण जी का जो व्याख्या है उसी का आधारित है ये विचार। जब बहुत आदमी का कंसेप्शन है, धारणा है, कौरवी ज्ञानी तपस्वी ओ योगी सब समान है। बहुत आदमी का ऐसा गलत फहमी है, कौरवी ज्ञानी तपस्वी योगी सब कोई के समान दिखा और सब एक ही है। लेकिन ये विचार ठीक नहीं, भगवान स्वीकार नहीं किए। भगवान अपना मुख से कह रहे हैं कि खुद ही कह रहे हैं भगवान, ये किसी का कहना नहीं है। तपस्वीभ्यो अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपी मतो अधिक अधिक कर्मीभ्योश्चाधिको योगी तस्माद् योगी भवार्जुन। बहुत आदमी का एक गलत कंसेप्शन धारणा है कि कौर्मी ज्ञानी तपस्वी और योगी सब समान, लेकिन ये विचार ठीक नहीं। भगवान खुद ये श्लोक में निर्णय किया, भगवान स्पष्ट रूप से खुलासा कर दिया कि अष्टांग योग शिरस्को ज्ञान कर्म निष्काम कर्म योग मोक्ष का हेतु एवं तादृश योग साधन करते करते विभ्रष्ट व्यक्ति अंत में आपका परिणाम है, विभ्रष्ट व्यक्ति अंते अर्थात परिणामे वो फल लाभ होता है, परिणामे आगे चल के ये फल मिलता है। एकखने इसी समय से योगी का प्रशंसा पूर्वक कह रहे हैं कि कृच्छादि परायण तपस्वी से भी अर्थशास्त्रविद ज्ञानी अर्थशास्त्रविद ज्ञानी हईते सकाम इष्टो पूर्तादि कर्मकारी योगी से भी हमारा कथितो योगानुष्ठानकारी योगी श्रेष्ठ है। जैसे हमने बताया आत्मज्ञान के अभाव के कारण, आत्मज्ञान के अभाव के कारण मोक्ष के अयोग्य होते हैं तपस्वी, और आत्मज्ञान के अभाव के कारण मोक्ष के अयोग्य नालायक तपस्वी प्रभृति। इसे मत कथित योगी हमारा जो बता हम जो बताया
मत कथित योगी समुदाय आत्मज्ञानी बोलिया इस हर हालत में श्रेष्ठ है। अगले श्लोक में भगवान बताया योगी नाम ओपि सर्वेशा अजोगी गणों में भी जो हर वक्त मेरा चिंतन में देखो योगी नाम ओपी सर्वेशा मद गतेना अंतरात्मा आत्मना योगी नाम ओपी सर्वेशा मद गतेना अंतरात्मना श्रद्धावान भजते जो मान स्वे युक्तो तमो मतः। यहां बताया मदगत युक्त चित्तो श्रद्धावान हर वक्त मेरे से नाता जोड़ के रखे हैं मदगत युक्त चित्तो श्रद्धावान होके जो मेरा भजन करते हैं वे तमाम योगियों में भी श्रेष्ठ है। ये मेरा अभिमत है। योगी नाम ओपि सर्वेशा मदगतेन अंतरात्मना श्रद्धावान भजते जो मां स्वामी युक्त तमो मतः। क्या बताया योगी नाम ओपि सर्वेशा मद गतेन अंतरात्मना श्रद्धावान भजते जो मां स्वामी युक्तो तमो मतः। तमाम योगियों से सबसे बड़के है सबसे श्रेष्ठ है इससे बढ़कर कुछ नहीं है। कहने का मतलब है मदगत युक्त चित्र होके श्रद्धावान होके सुदृढ़ हमको जो भजन करते रहते हैं वे जावतियों गुणी जितना किस्म का योगी हैं ये इन सब में ये श्रेष्ठ है। ये मेरा विचार है। भगवान बताया शिला सच्चिदानंद भक्ति में ठाकुर जी ने बताए जितना किस्म का योगी है सबसे बढ़कर भक्ति योगानुष्ठाता योगी श्रेष्ठ है। भक्ति में ठाकुर का विचार है जितना किस्म का योगी है सबसे बढ़कर भक्ति योगानुष्ठाता योगी सबसे श्रेष्ठ है क्योंकि ये श्रद्धावान होके हमको भजन करते रहते हैं। ये योगी गणों में श्रेष्ठ है। भक्ति योग भी एक योग है ना तो योगी गणों में श्रेष्ठ है। जितना किस्म का योग का प्रकरण है सबसे बढ़कर है भक्ति योगानुष्ठाता योगी श्रेष्ठ। क्योंकि ये श्रद्धावान होके हमको भजन करते रहते हैं या ये योगी गणों में श्रेष्ठ है क्योंकि भक्ति योग सबसे श्रेष्ठ है। भक्ति भी एक योग है। वैध मानव दिगो का वैध जो विधि मानता है थोड़ा बहुत वैध मानव गण उमेश सकाम कर्मी को योगी नहीं बोला जाता। वैध मानव गणों में सकाम कर्मी को योगी नहीं बोला जाता है क्योंकि सकाम कर्मों का कनेक्शन तोड़ने से योग का शुरुआत। वैध हो जो विधि मानता है वैध हो मानव गणों में सकाम कर्म योगी को योगी नहीं बोला जाता है। निष्काम कर्मी ज्ञानी अष्टांग योगी ओ भक्ति योग अनुष्ठाता ये सब योगी का अंदर में है। निष्काम कर्म योगी है ज्ञान योगी में ज्ञानी अष्टांग योगी भी है अप्रूव है गीता में और भक्ति अनुष्ठाता ये सब जो है योगी का अंदर में गिनती किया जाए। वस्तुतः योग एक ही है नियम एक ही है। भक्तिमठ कह रहे हैं योग तो एक ही है वस्तुतः योग एक छोड़ के दो नहीं। योग मतलब भगवान का साथ कनेक्शन लेकिन योग एक सोपान योग एक सोपानमय मार्ग विशेष इट इज वन काइंड ऑफ एक काइंड ऑफ मार्ग मार्ग मैंने रास्ता दिखा रहा है।
वस्तुतः योग एक ही है, दो नहीं। भक्तिमठ कह रहे योग एक विशेष किस्म का सोपान झीना व मार्ग, उसी मार्ग को आश्रय करते हुए जीव ब्रह्म पथारूढ़ हो जाता है, चाहे किसी भी रास्ता। भक्त योग का रास्ता बताया ना, निष्काम कर्म योगी, ज्ञान योगी, अष्टांग योगी, भक्ति अनुसार सब योगी है, लेकिन निष्काम कर्म योग के रास्ते में यही सोपान पहला है, योग का सोपान पहला है। योग का सोपान, कर्मयोग का सोपान पहला है, और इसमें ज्ञान वैराग्य युक्त होकर उसका सेकंड स्टेप द्वितीय क्रम रूप ज्ञान योग हो जाता है। इसके साथ पुनराय ईश्वर चिंता रूप ध्यान युक्त होकर अष्टांग योग बन जाता है, तृतीय क्रम अतः झीना। इसके बाद भगवत प्रति युक्ता संयुक्ता होने से भक्ति योग रूप चतुर्थ मार्ग हो जाता है। ये समस्त क्रम जो है ग्रेजुअल एक एक करके आके आगे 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 चलते चलते अंतिम में भक्ति योग, ये समस्त क्रम युक्त होकर जो बृहद सोपान, इसका ओपन टर्म, इसका खुला शब्द है योग। योग शब्दों को स्पष्ट रूप में खुलासा करने का अगर इच्छा है तो सारे ये सब बताना पड़ेगा, नहीं तो आदमी का गलत भावना रह जाएगा। जो व्यक्ति के लिए जो सुइटेबल है, जो व्यक्ति के लिए जो सुइटेबल है वो योग अवलंबन कर, जिन लोगों को नित्य कल्याणी उद्देश्य तारा वो योग अवलंबन, जो जिसका संस्कार है जो सुइटेबल है वो मार्ग में चलने का प्रयास करते हैं। किंतु हर एक क्रम आगे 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 चल के प्रत्येक क्रम उन्नत होकर इसमें पहला सोपान का, पहला झीना का जो निष्ठा लाभ करके अंतिम में सेकंड स्टेप में जाता है। ऐसा करके उपरस्थित मार्ग गमन पूर्वक उपरस्थित मार्ग गमन के लिए पूर्व क्रम निष्ठा त्याग करके, पूर्व निष्ठा त्याग करके अगले निष्ठा पर उतारना है। पूर्व निष्ठा रख दे तो होगा नहीं, समझा। उपरिस्थित क्रम गमन के रास्ते में जब ऊपर गया तो पहले का निष्ठा रख दिया तो होगा नहीं, पूर्व निष्ठा त्याग करना जरूरी है। अगर कोई व्यक्ति, विश्वनाथ चतुर्वेदी में व्याख्या किया, अगर कोई व्यक्ति नियमाग्रहों में बड़ा उत्कट उत्साही है, नियमाग्रहों में बड़ा व्यस्त है, आकर्षण है, तो आगे नहीं जा पाएगा, समझ नहीं पाए। मठ मंदिर में भी भजन करते करते ऊपर जाने का जो लीला है गुरुवर्ग ने दिखाया, जिस जिस अवस्था में गुजरते समय हर एक अवस्था में निष्ठा प्राप्त करके ऊपर झीना, ऊपर निष्ठ, ऊपर का जो रास्ता है, ऊपर का जो झीना है उसमें चढ़ना पड़ेगा। इसमें पहले वाला जो निष्ठा रख दिया तो होगा नहीं, आगे चल के दूसरा उपरिस्थित पूर्व निष्ठा त्याग करना जरूरी है। और किसी पूर्व निष्ठा में अगर आबद्ध हो गया तो उसका योग सम्मक कंप्लीट नहीं हो पाएगा, इसी में बद्ध रह जाएगा। सो एक एक करके क्रम आगे चल के कर्मयोगी के हो, ज्ञान योगी के हो, अष्टांग योगी के हो, भक्ति योगी नाम है परिचित हो जाता है। ऐसा करके परिचित हो जाता है धीरे धीरे, समझा। निष्काम कर्मयोग
जोग एक ओपन टर्म है, जोग एक सोपानमय मार्ग विशेष रास्ते हैं। इस मार्ग को आश्रय करते हुए जीव ब्रह्म पथारूढ़ हो जाता है। निष्काम कर्मयोग वही सोपान आधार ब्रह्म पथारूढ़ो में रास्ते में ये कर्मयोग जो है निष्काम कर्मयोग ये सोपान का पहला जीना है। इससे ज्ञान वैराग्य युक्त होकर द्वितीय क्रम रूप ज्ञान योग हो जाता है। तो ज्ञान योग हो जाने के बाद जब उधर निष्ठा होता है ज्ञान योग में, पहला वाला निष्ठा छोड़ना जरूरी है। अगर पहले वाला निष्ठा में आकर्षण रह गया तो योग पक्का हो नहीं पाएगा। और ज्ञान योग अगर हो गया इसमें पुनः ईश्वर चिंता रूप ध्यान युक्त होकर अष्टांग योग रूप तृतीय क्रम हो गया। और इसके साथ अगर भगवत प्रीति अतिशय भगवत प्रीति युक्त हो गया तो भक्ति योग रूप चतुर्थ क्रम हो गया। जैसे जैसे क्रम है ये समस्त क्रम युक्त होकर जो बृहद सोपान है ओपन टर्म है इसका नाम योग है। योग को योग प्रसिद्धियों को पूरा खुल्ला खुल्ला व्याख्या करने जाए तो तमाम चीजों को व्याख्या करना पड़ेगा, नहीं तो अधूरा रह जाएगा। जिन लोगों को नित्य कल्याणी उद्देश्य है, कोई विभूति आदि कुछ नहीं है, नित्य कल्याण ना पहले निष्ठा लाभ कर तो अंतिम में वो क्रम परित्यक्त पूर्वक उपरिस्थित क्रम में जाना जरूरी है। पहला क्रम में निष्ठा छोड़ो, अगले क्रम में चलो। अगले क्रम में अगर बद्ध हो गया तो योग सम्यक कंप्लीट हो नहीं पाए, इसी में बद्ध रह जाएगा। जिस क्रम में योगी बद्ध हो जाता है उसी क्रम नाम सुख जो होकर खंड योग प्रतिष्ठा प्राप्त करता है, उसका लिए कंप्लीट नहीं होता। इसीलिए कोई व्यक्ति कर्मयोगी, कोई ज्ञान योगी, क्यों अष्टांग योगी, क्यों भक्ति योगी नाम में परिचित हो जाता है, इसी में प्रतिष्ठा को प्राप्त करता है। भक्तिमन ठाकुर जी ने ये सुंदर व्याख्या बताया, बहुत सुंदर व्याख्या। इसीलिए पार्थ भगवान कह रहे हैं, इसीलिए पार्थ केवल हम में हमारा भक्ति योग करना ही आसान है, चरम उद्देश्य अल्टीमेट गोल इज टू गेट इन कनेक्शन विथ मी बाय भक्ति योग। भक्ति योग के द्वारा ही भक्ति योग की चरम उद्देश्य है। अन्य तीन प्रकार योगी अपेक्षा श्रेष्ठ है, तुम अर्जुन उसी प्रकार का योगी बनने का कोशिश करो। योगी पहले क्या बताया याद है ना, क्या है, तपस्विभ्यो अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपि मतो अधिकः, तपस्विभ्यो अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपि मतो अधिकः, तपस्विभ्यो अधिको योगी ज्ञानीभ्यो ओपि मतो अधिकः, कर्मीभ्यश्चाधिको योगी तस्माद् योगी भवार्जुन। इसके बाद बताया जो अंतिम श्लोक, इसमें योगीनाम ओपी सर्वेशाम, योगीनाम ओपी सर्वेशाम मद्गतेन अंतरात्मना श्रद्धावान भजते जो मां सौमे युक्तो तमो मता। ये तस्मात योगी भवार्जुनो, अर्थात भक्ति योग का बारे में भक्ति विनोद ठाकुर कह रहे हैं कि भक्ति योग का बारे में इशारा कर दिया ठाकुर जी। जब भी भक्ति योग आगे चल के 12वां अध्याय में है, फिर भी इसको जैसे माना जाए कि हार्ट है, हृदय, इसलिए बीच में छुपा के रख दिया है ट्रेजर को, भक्ति योग को बीच में दिया, एकदम बीच में। इसीलिए भागवत शास्त्र में भी कहना है, अगले दिन व्याख्या हो पाएगा, आज समय नहीं है। तावत कर्माणि कुर्वितो न निर्वेद्येत यावता मत कथा श्रवणादौ वा श्रद्धया यावन न जायते। इस श्लोक का अगले दिन व्याख्या हो पाएगा, आज समय नहीं है।
इंटरनेट का कारण लेट भी हो गया था थोड़ा। तस्सैव हेतु प्रजते हेतु कोविदो न लभ्यते यद् भ्रमताम परियद तल्लभते दुःखवद् अन्नतो सुखम कालेन सर्वत्र गभीर रंहसा वांछकल्पतुर्वश्य के पासिंद व्यवच पतितानं पावन वैष्णवभ्यो नमः।